أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا محترم حضرات اور خواتین اسلام، خیر الناس کا جو سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے اس میں ہم لوگ ان خوش قسمت لوگوں کا تذکرہ کرتے چلے آ رہے ہیں جنہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان مبارک سے دنیا کے سب سے بہتر لوگ ہونے کی گارنٹی دی ہے، ضمانت دی ہے، سرٹیفکیٹ عطا فرمایا ہے. اس حوالے سے کل ہم نے یہ گفتگو شروع کی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اس امت میں سب سے بہتر لوگ، خیر الناس کا جب تذکرہ آئے گا تو وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین ہوں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاون اور مددگار، یہ وہ صحابہ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ویسے ہی فضیلت عطا فرمائی ہے پوری امت میں جس طرح امت محمدیہ کو اللہ تعالی نے دیگر تمام امتوں میں فضیلت عطا فرمائی ہے. کل کے درس میں ہم لوگوں نے آپ کے سامنے اس مسئلے پر بات کی کہ جمہور امت کے موقف کے مطابق، جمہور علماء کے موقف کے مطابق، ایک معمولی درجے کے صحابی، یعنی وہ صحابی جنہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا شرف صحبت ایک مرتبہ حاصل ہوا، یا صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان کی حالت میں دیکھنا نصیب ہوا، اتنے درجے کے صحابی بھی اتنی فضیلت رکھتے ہیں کہ بعد والے کوئی، چاہے کتنے ہی علم والے ہوں، کتنے ہی ایمان والے ہوں، کتنے ہی تقوی والے ہوں، ان سے زیادہ فضیلت والے نہیں ہو سکتے. یہ مسئلہ جمہور علماء کے موقف کے مطابق ہے، ورنہ بعض اہل علم جیسے ابن عبدالبر رحمۃ اللہ علیہ کا ماننا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ خاص طور پہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو مومنین رہیں گے، وہ بعض مومنین ایسے بعض صحابہ کے مقابلے میں فضیلت والے ہو سکتے ہیں جو صحابہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ صرف چند لمحوں کے لیے رہے، جیسے سفر میں صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر حج میں اللہ کے نبی کو صرف دیکھا ہے، اللہ کے نبی کی صحبت میں رہے، ان سے زیادہ افضل ہو سکتے ہیں. یہ ابن عبدالبر رحمۃ اللہ علیہ کا مسئلہ ہے. لیکن آج میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جو حدیث اہل سنت والجماعت کے یا جمہور علماء کے اس موقف کے معاملے میں سمجھ میں آنی ذرا مشکل ہے. وہ حدیث کون سی ہے؟ متعدد صحابہ نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، لیکن امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ثعلبہ خشنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی، ان من ورائکم ایام، فتنوں کے ایسے دن آنے والے ہیں تمہارے بعد کہ اس میں دین پر صبر کرنا انگارے کو اپنے ہاتھ میں پکڑے رہنے کے برابر. یعنی تمہارے بعد، بعد کے زمانے میں، اور شارحین حدیث نے لکھا ہے یہ قیامت کے قریب ایسا ہوگا کہ بگاڑ اس قدر زیادہ ہوتا چلا جائے گا کہ الصبر فیہن، کہ ان دنوں میں، اس زمانے میں دین پر ثابت قدم رہنا، اپنے ہاتھ کو مضبوط، اپنے ہاتھ میں دین کو پکڑے رہنا بالکل اتنا ہی مشکل ہوگا جس قدر کسی جلتے انگارے کو اپنے ہاتھ میں پکڑے رہنا مشکل ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آگے بیان فرماتے ہوئے کہا کہ للعامل فیہن اجر خمسین، ان دنوں جو بندہ دین پر عمل کرے گا اسے ایک بندہ عمل کرے گا لیکن 50 عمل کرنے والوں کے برابر اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ جو حدیث کی روایت کرنے والے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی، یہ جو 50 آدمی ہیں
क्या ये 50 आदमी उन्हीं में से कि एक आदमी अमल करेगा लेकिन 50 उनमें से 50 लोगों के बराबर सवाब मिलेगा? मिसाल के तौर पर एक आदमी नमाज पढ़ रहा है तो उनमें से 50 लोगों की नमाज के बराबर सवाब मिलेगा, या हम में से 50 लोगों की नमाज के बराबर 50 लोगों के अमल के बराबर सवाब मिलेगा? तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अजरु खमसीना मिनकुम, तुम में से 50 लोगों के अमल के बराबर उस एक आदमी को अल्लाह ताला अजर अता फरमाएंगे। यानी वो एक नमाज पढ़ेगा तो 50 सहाबा की नमाज के बराबर उसे सवाब दिया जाएगा। ये मफहूम जो है नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया। अब इस हदीस से तो ये बात समझ में आ रही है कि बाद में आने वाला एक आदमी, बाद में आने वाले कुछ लोग सहाबा से ज्यादा अफजल हो जा सकते हैं, सहाबा से ज्यादा बेहतर हो सकते हैं। ये बात समझ में आ रही है बजाहिर पढ़ने सुनने वालों को भी, इसलिए कि सहाबा में से 50 के बराबर उस एक अमल करने वाले के अमल का सवाब मिलेगा। ये बात, इस हदीस को समझना हमारे और आपके लिए अजहद जरूरी, इसलिए कि इस हदीस को अगर नहीं समझा गया तो फिर वो जो बात हमने कही कि सहाबा को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के सबसे बेहतर लोग करार दिया है, उस बात की अहमियत हमारी नजरों में बाकी नहीं रह जाएगी। क्या मतलब, क्या मसला है फिर, कैसे हम इस हदीस को समझेंगे? अहले इल्म ने इस सिलसिले में जो बातें कही हैं, मैं तीन बातें आपके सामने रखना चाहता हूं। बाज अहले इल्म ने यह बात कही है कि नबी अलैहिस्सलाम ने यहां जो बात कही है यह बताया है, मिसाल के तौर पे उस जमाने में नमाज पढ़ने वाले को सहाबा में से 50 के बराबर सवाब मिलेगा, उस जमाने में सदका और खैरात करने वाले को 50 सहाबा के सदके के बराबर मिलेगा, यह कहा गया है। लेकिन मजमूई तौर पर वो जो अमल करेगा क्या उसका अमल इस कदर ज्यादा फजीलत वाला होगा कि किसी सहाबी से वो आगे निकल जाए? कहा यह दर्जा उसे नहीं मिलेगा, इसलिए कि सहाबा को जो फजीलत अल्लाह ताला ने अता फरमाई है और उसके साथ उनके अंदर जो अमल का जज्बा रहा है, इस कदर ज्यादा अमल करने वाले ये सहाबा थे कि इनमें से कम रुतबे वाले सहाबा भी बाद के उम्मतियों से ज्यादा फजीलत या अमल करके जा चुके हैं। यह बाज़ अहले इल्म ने जवाब दिया, यानी मतलब यह कि बाज़ आमाल में यकीनन इनको ज्यादा सवाब मिलेगा लेकिन मजमूई तौर पर पूरे कलेक्टिव लेवल पे बात करेंगे, सब समेट कर जोड़ तोड़ कर हिसाब करेंगे तो कभी किसी उम्मती का दर्जा किसी सहाबी के दर्जे से आगे नहीं बढ़ेगा, यह बाज़ अहले इल्म ने कहा है। वहीं बाज़ अहले इल्म ने एक इसका दूसरा मफहूम भी बयान किया, वो ये कि मैंने आपके सामने इस आज के दर्स के इब्तिदा में सूरह हदीद की आयत का एक टुकड़ा पढ़कर सुनाया जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि ला यस्तवी मिनकुम मन अनफका मिन कब्ल फतह वकातल, दो अमल का तज़किरा किया कि फतह मक्का से पहले जिसने अल्लाह की राह में खर्च किया है और अल्लाह की राह में जिहाद किया है, बाद वाले उनकी बराबरी नहीं कर सकते। तो कहा कि नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा ने जो अल्लाह के नबी के साथ खर्च किया, इब्तिदाई इस्लाम में खर्च किया गया माल इस्लाम और मुसलमानों के हक में जिस कदर ज्यादा फजीलत का बाइस बना, जिस कदर ज्यादा अजर का बाइस बना है, बाद वालों का खर्च उसकी बराबरी नहीं कर सकता। ऐसे ही फतेह मक्का से पहले जो जिहाद करने वाले सहाबा थे, उनके जिहाद ने इस्लाम और मुसलमानों का जो फायदा किया है, बाद के लोगों का जिहाद उसकी बराबरी नहीं कर सकता। तो कहा बाज़ अहले इल्म ने कि खर्च करने और जिहाद के मामले में सहाबा पर कोई किसी को फजीलत नहीं हासिल होगी, अलबत्ता दीगर जो आमाल हैं उसमें बाद वाले फजीलत वाले हो सकते हैं, लेकिन इनका अल्लाह की राह में खर्च करना और जिहाद करना इतनी बड़ी नेकी होगी कि उनके दीगर आमाल अफजल होने के बावजूद ये सहाबा फिर भी उन पर सबकत ले जाएंगे, इस एतबार से सहाबा ही फिर भी आगे रहेंगे। यह दूसरा मफहूम बाज़ अहले इल्म ने बयान किया। एक तीसरा मफहूम भी बाज़ अहले इल्म ने बयान किया है, हम आपके सामने वो भी रख देते हैं। बाज़ अहले इल्म ने कहा कि नहीं, सहाबा को हर अमल में फजीलत है, हर अमल सहाबा का अमल ही अफजल होगा सिवाय एक अमल के, और वो अमल क्या है? नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना। फितनों के जमाने में, दीन की अजनबीयत के जमाने में अगर कोई करता है, इसलिए कि अल्लाह के नबी ने क्या कहा
कि दीन पर चलना मुश्किल होगा उन दिनों में अमल करने वाले को, और अमल से यहां मुराद आम अमल नहीं, जब दीन पर अमल करना मुश्किल होगा उन दिनों में दीन की तबलीग करने वाला, बुराइयों से रोकने वाला, अच्छाइयों की तालीम देने वाला इंसान सहाबा के जमाने में अच्छाइयों की तालीम देने वाले इंसान से ज्यादा फजीलत वाला होगा। यानी उस फितने के जमाने में नेकी का हुक्म देना या बुराई से रोकना, सहाबा के जमाने में नेकी का हुक्म देना या बुराई से रोकना उससे ज्यादा अफजल होगा, सहाबा के जमाने में किए जाने वाले अमल से ज्यादा बेहतर होगा, नेकी के हुक्म देने बुराई के रोकने से ज्यादा बेहतर होगा, यह बाज अहले इल्म ने बयान किया है। हाजिन गिरामी, इन तमाम बातों का खुलासा जो निकल कर आता है वो ये कि इस हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई है कि बाद में आने वाले बाज उम्मतियों को जुज़वी तौर पर बाज हैसियतों से कभी कुछ सहाबा पे फजीलत हासिल हो सकती है, लेकिन मजमूई तौर पे अगर बात की जाए तो कोई उम्मती किसी सहाबी से अफजल नहीं हो सकता। यही मौकिफ समझ में आता है और यही बात दोनों किस्म की अहदीस को इकट्ठा करने के बाद वाजे होती है। मैं आपके सामने एक बात और भी बयान करना चाहूंगा। आप एक मसले को अगर समझेंगे तो आपको सहाबा की यह फजीलत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मन सन्न फिल इस्लाम सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिल बिहा मिन बादिह मिन गैरि अन यनकुस ذلك من اجورهم شيئا। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई किसी सुन्नत को सही तरीके को जारी करे तो उसको खुद पर खुद का भी अजर मिलेगा, सुन्नत का अजर मिलेगा, और साथ में उस सुन्नत पर बाद में जो लोग अमल करेंगे वो भी अजर इसके हक में लिखा जाएगा, बगैर उन अमल करने वालों के अजर में कमी किए। इस हदीस को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे अल्फाज में यूं भी ताबीर फरमाया, आपने कहा, मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अजरि फाइलिह, जो आदमी किसी खैर की तरफ रहनुमाई करता है, अमल करने वाले के बराबर रहनुमाई करने वाले को भी अजर अल्लाह ताला अता फरमाता है। अब इस मसले को हम अगर समझें तो यूं तफसील इसकी निकलती है, सहाबा ने दीन को सीखा, दीन पर अमल किया, उसका अजर उनको मिल गया। अब बाद की नस्लें जितनी भी आईं, ताबीईन, तबे ताबीईन, हत्ता के वो लोग भी जिनकी फजीलत अभी हम सुनकर आए कि 50 लोगों के बराबर अजर मिलेगा, उनका अमल भी उन तक दीन पहुंचाने वालों को मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। उन तक पहुंचाने वाले सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ही हैं। तो इसका नतीजा यह निकलेगा कि सहाबा को खुद अपनी नेकी का अजर मिल चुका है। अब उसके बाद ताबीईन, ताबीईन के बाद तबे ताबीईन, तबे ताबीईन के बाद हर नस्ल में लोग दीन पर अमल करेंगे, उनको अमल करने का सवाब मिलेगा, लेकिन सबके बराबर अजर उन सहाबा को मिलेगा और सबसे बढ़कर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिसाब में। तो यूं कहिए कि ये जो सहाबा का किसी अमल में सहाबा के 50 सहाबा के अमल के बराबर अजर पाने वाले लोग हैं, ये जो 50 सहाबा के बराबर कि एक आदमी अमल करे लेकिन वही अमल अगर 50 सहाबा करे तो जो अजर मिलता है वो लिखा जा रहा है, उसके हक में वो लिखा जा रहा है, लेकिन उसका जुमला जो अजर है वो भी तो सहाबा के हिसाब में लिखा जा रहा है, वो भी तो सहाबा को दिया जा रहा है, वो भी तो सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह तरीम अजमाइन के आमाल नामे में दर्ज किया जाएगा। मजमूई तौर पे बात यूं समझ में आती है, अगर इस मसले को हम समझ जाएं तो ये अपनी जगह पे सही है कि बाज आमाल या बाज लोगों को कुछ आमाल पर सहाबी के सवाब के मुकाबले में 50 गुना ज्यादा अल्लाह ताला अजर देंगे, लेकिन वो अजर भी तो सहाबा के हिसाब में लिखा जाएगा। इस हैसियत से अगर हम और आप देखें, सारी तफसील हमारे और आपके सामने इस मसले को बहुत ही साफ कर देती है कि सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन खैरुन्नास, लोगों में सबसे बेहतर लोग यही सहाबा हैं, और बाद के आने वालों की अगर ऐसी कोई जुज़वी फजीलत साबित हो भी जाए, दर हकीकत वो सहाबा की फजीलत में मजीद इजाफे का बाइस बन रही है, मजीद उनके दराजात की बुलंदी का बाइस बन रही है। आज
फितनों के जमाने में अगर कोई आदमी दीन को मजबूती से पकड़ रहा है, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकने का फरीजा अंजाम दे रहा है, तो उसे जो अजर मिलेगा, किसी सहाबी ने अपने जमाने में जब इस्लाम गालिब था तब अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का फरीजा अंजाम दिया हो, तो जो सवाब लिखा जाता है उससे 50 दर्जे ज्यादा सवाब इस आदमी को लिखा जा रहा है। लेकिन इसके जितने अमाल हैं, मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अजरि फाइली, इसके मुताबिक उन सहाबा के अमाल नामे में अजर दर्ज कर दिया जाएगा। मजमूई तौर पर बात यह साफ होती है कि सहाबा इस उम्मत का सबसे अफजल तबका है, सबसे बेहतर ग्रोह। खैरुन्नास के सिलसिले में इस मौजू को छेड़ने का मकसद यह है कि हम सहाबा किराम रिजवानुल्लाह तआला मजमाइन को इस हैसियत से देखें कि नबी अलैहिस्सलाम के दीन पर अमल करके दिखलाने वाले सबसे बेहतर ये जमात है। हम इनको देखें तो सीखने के लिए देखें, हम इनको देखें तो इसलिए देखें कि ये हमारे लिए नमूना बन रहे हैं, हम इनको देखें तो इसलिए देखें कि ये सहाबा हमारे और आपके सामने वाकई मानों में बेहतर होने, सबसे अच्छे होने की एक मिसाल पेश कर रहे हैं। हम उनके नक्शे कदम पर चलेंगे, उनके करीब करीब पहुंचेंगे तो हम भी समाज के बेहतर लोग हो जाएंगे, अल्लाह के अच्छे बंदे हो जाएंगे, नबी अलैहिस्सलाम के अच्छे उम्मती हो जाएंगे। या दूसरे अल्फाज में यूं कहिए कि जिनको नबी अलैहिस्सलाम ने खैरुन्नास कहा, खैरुकुम कहा, तुम सबसे बेहतर लोग हैं कहा, हम उनमें शामिल हो जाएंगे अगर सबसे बेहतर लोग जैसे हम बनने की कोशिश करेंगे। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझको और आप सभी हजरात और खवातीन को सहाबा को इसी हैसियत से देखने की और इसी हैसियत से सहाबा से अपना रिश्ता मजबूत रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।